देखो दोस्तों, आ गया है स्वराज की एजेंसी पर स्वराज का छोटू उस्ताद और स्वराज छोटू 717 और पीछे एक और 717 खड़ा है। दो स्वराज 717 है। बहुत छोटा ट्रैक्टर है, ट्रंच भी दिख रही है, बहुत ही अच्छा है। और इसका एयर क्लीनर है, ये इसका बोनट है, इसके छोटे छोटे टायर हैं। और रावंश पुनिया मैं इस स्वराज की वीडियो लेकर आया, ये है स्वराज लिखा है। तो इसकी 2 लाइट हैं, बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर है। इसका मोटे वाला सिलेंसर है और ये इसका प्राइस लिखा है, ये इसका शीशा है, इसका हैंडल है, इसकी रेस है, इसका गियर है। दोस्तों ये देखो, इसका ये गियर है, इसका हाइड्रोलिक लीवर है, इसके दोस्तों साइड में गियर है। उसके बैठने का, इसकी बैठने की सीट है, बैठने का मतलब है। इसकी पिछली लाइट है, इसका लाइट है, पिछले इंडिकेटर, इसकी सीट है। और ये छोटी सी लिफ्ट है, इसके इंडिकेटर है मेरे हाथ के बीच में। और इसके टायर हैं, टायर 18 और 18 के इसका चौक है, ये इसका हैंडल है और ये इसका हॉर्न है और इसका बोनट है, बोनट। और ये बहुत ही अच्छा ट्रैक्टर है, ट्रंच भी दिख रही है। और अब मैं इसको ऊपर से दिखाऊंगा और पहले दूसरे को दिखाता हूँ। दूसरे को इस वाले को मैं ऊपर से दिखाने वाला हूँ। ये जो है स्वराज छोटू 717, ये बहुत ही अच्छा ट्रैक्टर है। ऊपर से दिखाऊंगा आपको। दोस्तों मैं बैठ चुका हूँ 717 के ऊपर, बहुत ही अच्छा ट्रैक्टर है। मेरे दादू भी लेंगे इस स्वराज 717 को। इसका गियर है, साइड में गियर है, इसका दूसरे वाला गियर है। ये बहुत ही अच्छा ट्रैक्टर है। इसका लाइट का प्लग है, इसका रेस है पैर की, इसकी हाथ की रेस है, ये इसका ब्रेक है, इसका क्लच है। हमारे पास भी था स्वराज 744, ये इसका स्टीयरिंग है। बहुत ही अच्छा ट्रैक्टर है, ट्रंच भी दिख रही है, बहुत अच्छा है। इसे कोई भी चला लेगा, मजा आता है चलाने में दोस्तों। इसका छोटे छोटे पायदान है, इसके और सामान इसके दोस्तों छोटे छोटे हैं। ये एक आदमी के बैठने के लिए जगह है, 3 आदमी आराम से बैठ जाएंगे। इसका ऑयल की टंकी है, इसका क्लच है, इसकी सीट है, ये सीट इसकी एडजस्टेबल नहीं है इसके। और ये जो है ट्रैक्टर दोस्तों, यहाँ सामने उस बलवान खान से भी लिया था, यहाँ खड़ा था, वो बिक चुका है। तो ट्रैक्टर की फोटो बन रही है 44 के 55 के। और इसके छोटे छोटे लिफ्ट हैं, कहीं भी चलेगा। ये बहुत मिलता है, चलने में मिलता है, ट्रैक्टर चलता हुआ। दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।